यहाँ पे सबसे पहले जो सवाल है मेरा आपसे है आदित्य जी, मुझे प्लीज बताइए, यहाँ आपका मन नहीं किया कि मतलब मैं पुलिस नहीं बनूं, ऐसा कॉप नहीं बनूं, थोड़ा तो मतलब लव शव करने को मिले, क्या है? एक तो हेलो एवरीबॉडी, एक तो 4-5 साल के बाद फिल्म करने को मिल रही है, सॉरी, तो अभी जो मिल रहा है उसको करने दीजिए. और आई वुड लाइक टू थैंक दीपक जी इस खूबसूरत फिल्म में मुझे काम करने का मौका दिया. जी, थैंक यू सो मच फॉर दैट. दीपक जी, दिस इज फॉर यू. यू नो, मैं पूछना चाह रहा था, मैं यहाँ पे एक टैगलाइन है, बोल्ड ब्यूटीफुल ब्लेस्ड. बोल्ड ब्यूटीफुल हमने बहुत देखा है. व्हाट्स विद दिस अनदर टेक? आई वुड से सी द फैक्ट रिमेंस. गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी. मेरी पहली फिल्म थी जूली जो मैंने बनाई थी, जी. उसका टैगलाइन था अ बोल्ड प्रोफेशन अ ब्यूटीफुल माइंड. हैविंग सेड दिस, उसके बाद बहुत सारी फिल्में आई जहाँ पे जो है आप स्किन शो, आप हर लड़की खूबसूरत बनने की कोशिश में ब्यूटीफुल रहती है. इस फिल्म में एक चीज़ जो अलग है वो मैं कहूँगा कि मैं ब्लेस्ड हूँ. आई हैव अ बोल्ड मैन लाइक मिस्टर पहलाज निहलानी हु इज़ प्रेजेंटिंग दिस फिल्म. आई हैव अ ब्यूटीफुल स्क्रिप्ट वेयर राय लक्ष्मी इज प्लेइंग दिस कैरेक्टर. एंड आई एम ब्लेस्ड दैट आई हैव अ टीम हु हैज स्टूड विथ मी. And my brother in Christ, Mr. Vijay Nair, who sowed the first seed to make this film possible. And of course, I cannot take away Geeta Trading Company. They have stood with me and brought me here on this platform. So I'm happy, I'm blessed with so many things together. So it's bold, it's beautiful, it's blessed. Superb. Zordar taaliyan Shivdasani sahab ke liye. Man sahab, this one's for you. Please tell us, what made you believe in this subject? Aur kya laga ki yehi film ko humko back karna chahiye? I think it's the powerful content of this film. Yeah. And because I'm a businessman, I saw that this movie is definitely strong in two ways. One is it's powerful as a message. And I'm sure and positive it's going to be a super hit. Super. Thank you so much, sir. Nair sahab, this one's for you, Raai Laxmi. Aap mujhe bataye jo reception abhi mila hai, wonderful people in the crowd and media se itne sare log yahan pe, itna sara unhone, you know, pyar dikhaya. What do you have to say to them? It's really overwhelming. It's beyond my expectation, I should say. And thank you guys. I first like to thank you all for this. I've got immense support from the media, from the entire team and the PR department, everyone put together. And just the teaser has made so sensationally into the market that I'm very overwhelmed for that. Yes, Julie 2 has been very close to my heart, very special film for me, for many reasons. And I think, bol do? Please. Okay, so this film, what you see, it's beyond this. So the reason why I took up this film, because it was very special to me. I could relate a lot to the script. There's a lot of substance, there's a lot of elements in the film, with the right dosage of emotions. So I think it's actually an entertainer with the right dosage of everything. So I don't know how to put this across, but yeah, it has a lot more to speak about, which you will know when you watch the film. It is a thriller. It is a suspense thriller. People look at it as an erotic movie entertainer, but it's beyond that. So I would like to convey this to you all. So I think Julie is something you can't. Julie 1 was different, Julie 2 is absolutely different, and this is a complete entertainer and you guys will like it. Super. And every girl would relate to this script. Super, yeah. Thank you so much for that, Deepak sir. Bahut mehnat gayi hai Deepak Shivdasani's Julie 2 ke peeche, and congratulations to the entire team. Thank you. Coming to the one and only Pahlaj Nihalani sahab, yahan badi sari muskurahatein hain, bade sare log khush hain yahan pe. Please mujhe bataye sir, isse pehle you've been producing films, and if I'm not wrong, 24 films you've produced. This is your 153rd film as a distributor. So what made you believe in this subject, and matlab now back to your favorite thing, to kaisa lag raha hai? Good evening friends. Aaj mujhe acha lag raha hai ki ek bahut si responsibility ke baad
back to my distribution and production, तो मुझे लगता है आज सबको उत्साह है कि मैं ये फिल्म के साथ क्यों आया. जूली टू जो लोगों के माइंड में बहुत कुछ दे रही है और बहुत कुछ समझने मीडिया सोशल मीडिया और जनरल पब्लिक की, मैं एक संस्कारी होने के बाद जो मुझे टैग दिया गया, ऐसा क्या है फिल्म में जो ये पिक्चर मैंने ली और किस तरह से मैं बैक कर रहा हूँ वो मुझे लगता है कि जब ये फिल्म आप लोगों ने देखी नहीं है, आप एरोटिक फिल्म के हिसाब से इसे जानते हो, लगता है जूली एक गाली है, जूली नहीं है. क्योंकि ये कहूँगा कि हर फिल्म का अपना फ्रेमवर्क होता है, अपनी एक आइडिया होती है, अपनी एक कहानी होती है. ये कहानी की ड्राइव है और मुझे लगता है कि हर आदमी जो फिल्म इंडस्ट्री में ड्रीम वर्ल्ड में, फिल्म इंडस्ट्री इज़ अ ड्रीम और ड्रीम जब कोई देखता है उसे पूरा जब नहीं होता तो कैसा लगता है. इस फिल्म की कहानी वही है कि पूरे कंट्री से, यहाँ तक कि बॉलीवुड आज फिल्म इंडस्ट्री इतनी पॉपुलर है जो विदेशों से भी यहाँ पे एक्टिंग कोर्स करने के लिए और काम कर मांगने के लिए, अपना ड्रीम पूरा करने के लिए यहाँ पे आते हैं. और उनकी ख्वाहिश क्या होती है, और किसी के ब्लड में ही मतलब होता है कि उसे एक्टिंग करना है. उस कहानी की ये जूली टू जो है दीपक शिवदासनी ने बनाई है. पहले मैंने कहानी सुनी थी जब ये इनिशियल स्टेज पे थी, मुझे बहुत इसकी आइडिया बहुत नावल लगी थी, अपने इनसाइड फिल्म इंडस्ट्री की कहानी लगी. जिस तरह से इन फिल्म इंडस्ट्री में ये कह रहा हूँ कि ट्रू बेस कहानी है ये, अपने इंडस्ट्री जो वर्किंग फंक्शन है और जिस तरह से टैलेंट जो और हर इंसान में टैलेंट होता है लेकिन उसको निकालने वाला चाहिए, जिस तरह से आज दीपक ने इस फिल्म में काम किया है और राय लक्ष्मी जो जूली आज है और जूली के नाम से शायद ये पहली, वैसे इसने 49 फिल्में की है लेकिन इसकी पहली फिल्म जूली के नाम से पहचानी जाएगी, ये मुझे फिक्र है कि मैं जिस फिल्म से जुड़ा हुआ हूँ इसमें भी इसका जूली नाम से ये जानी जाएगी. एंड शी हैज़ डन अ फैंटेस्टिक जॉब एज अ स्क्रिप्ट एज अ टैलेंट. न्यू टैलेंट को इनसे बहुत कुछ सीखना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि किस दीपक शिवदासनी ने किस ड्राइव से इस फिल्म को लिया है. मुझे बहुत खुशी है कि आज हमारे इंडस्ट्री की उसको पूरी तरह से दीपक शिवदासनी ने जो है एक्सपोज किया है. दिस इज अ मैसेज फॉर दैट टैलेंट जो अपनी उम्मीद लेके इंडिया में आते हैं या अपनी कंट्री से आते हैं. आई एम ग्रेटफुल टू हिम कि इंडस्ट्री को किस तरह से ड्राइव करके आई ओपनर फिल्म बनाई है और किस तरह से अपने सपनों को पूरा करने के लिए आते हैं. हमारे कुछ लोग जो है इंडस्ट्री को किस तरह से बदनाम करके एक स्ट्रगल और एक थ्रिलर मोमेंट में लेके जाते हैं. और आपने जैसे देखा होगा कि टीवी इंडस्ट्री से किस तरह से जो लोग रोमांस में फंस जाते हैं और किस तरह से सुसाइड करते हैं और किस तरह से ड्राइव करते हैं. आई थिंक उन सब के लिए ये पिक्चर के लिए मैसेज है. आई एम ग्रेटफुल दैट आई एम एसोसिएटेड विद दिस पिक्चर. थैंक यू सो मच. जोरदार तालियां निहलानी साहब के लिए. सर लोग पूछ रहे थे मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने से पहले कि आज पहलाज साहब कैंची तो लेके नहीं घूम रहे ना. देखिए हर इंसान को अपना रोल पूरा करना पड़ता है. जिस तरह से राय लक्ष्मी को अपना किरदार निभाने के लिए इतनी पिक्चर करने के बाद भी एक फिल्म एक्ट्रेस के एक चाहत और रोल अदा किया है, उस तरह से बहुत खुशी है कि इतना इसने 100% देने की कोशिश की है. जो मुझे गवर्नमेंट ने रोल दिया था मैंने अच्छी तरह ईमानदारी से सिंसियरली ऑनेस्टली निभाया. जब मेरा जो है एक फिल्म जो है बचपन से जो है मेरा बिजनेस है जो है सिर्फ मूवी मूवी एंड मूवी, वापस बैक टू मैं अपनी इंडस्ट्री में वापस हूँ और अपने फिल्म से ईमानदारी से करूँगा. आई विल सी दैट आई विल अगेन गिव यू 100% टू दिस इंडस्ट्री. जोरदार तालियां पहलाज निहलानी साहब के लिए. वो जोश लास्ट में जो ऐसे था उसमें बहुत बात थी. सो नाउ इट्स टाइम फॉर अ क्विक फोटो ऑप विद द टीम.